हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरपीएससी ज्ञान। ये वीडियो जो है टाइपिंग से रिलेटेड क्वेश्चन जो आपने पूछे हैं उनके लिए है। तो टाइपिंग में अगर आपके मान लीजिए हिंदी में 100 आए और इंग्लिश में आपके 39 ही आए तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। और अगर आपके 40 आए हैं तो भी आप एलिजिबल नहीं होंगे, क्योंकि उसके लिए आपको कट ऑफ क्लियर करनी पड़ेगी। वो तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि 40 आपको दोनों में लाने ही है, बट उससे आप एलिजिबल नहीं हो जाते। आपको कट ऑफ भी है वो क्लियर करनी पड़ेगी टाइपिंग टेस्ट के लिए। एंड नेक्स्ट, जो फिजिकली हैंडीकैप पर्सन्स हैं उनके लिए टाइपिंग नहीं है, उनको टाइपिंग से छूट है। और जिन लोगों के मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, मतलब जो कट ऑफ के आसपास जिनके मार्क्स बन रहे हैं, तो वो लोग टाइपिंग शुरू कर दें। और टाइपिंग से वैसे कोई नुकसान आपको होगा नहीं, अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो ये अच्छी बात है, क्योंकि नेक्स्ट वैकेंसी में ये आपके काम आ जाएगा अगर इस बार आपका नहीं होता है तो। टाइपिंग के लिए सॉफ्टवेयर जो है टाइपिंग ट्यूटर है और एक टाइपिंग मास्टर है। इनके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, तो आप लोग चेक कर लें, डाउनलोड कर लें वहाँ से। और टाइपिंग में आपसे फॉर्मेटिंग कराई जा सकती है लेटर की, पैराग्राफ की, पेज की या टेबल की। और ये MS ऑफिस या ओपन ऑफिस जो सॉफ्टवेयर है उसमें हो सकता है। और आपको अगर अपनी क्वेरी सेंड करनी है क्वेश्चन से रिलेटेड, आपको किसी क्वेश्चन में डाउट हो, आपको लगता है कि इसका आंसर की में गलत दे रखा है ऑफिशियल में, तो ये जो है रजिस्ट्रार के ऑफिस के ईमेल ID दे रखी है यहाँ पे। आप अपनी क्वेश्चन विद प्रूफ इस पर सेंड कर सकते हैं 31 जुलाई से पहले। थैंक यू।